सभी को नमस्कार है। पार्वती रसोई में आप लोग सभी का स्वागत है। देखिए ना, मैं ना आज यूएस में हमारा बच्चों का घर में सभी ड्राई फ्रूट्स मिला के, थोड़ा सा पल्ली है, इसमें तिल्ली है, बादाम है, वॉलनट है, पिस्ता है और ये सभी डाल के, और काजू है, ये सब डाल के मैंने गुड़ डाल के पट्टी बनाया। और इसको लड्डू भी बना सकते हैं, मगर लड्डू से ना पट्टी मेरे को पसंद आता है, पट्टी बनाया। ओके जी, इसका टेस्ट भी करके मैं आपको बताऊंगी कितना टेस्ट है। बहुत ही अच्छा है। आधा घंटा लगाएंगे तो बस अपना कोई 2 किलो जितना मिठाई बना दिया मैंने। बहुत ही हेल्दी वाला, तेल नहीं, डीप फ्राई नहीं, सभी ड्राई फ्रूट से ना बहुत बहुत टेस्ट है। इसमें क्या क्या डाला, कितना कितना डाला, वो सभी मैं आपको अभी नाप का हिसाब से पूरा बताऊंगी। अभी बनाया बच्चों के लिए, बहुत टेस्टी है जी। तिल्ली का टेस्ट दिख रहा है, और इसमें सूप भी डाला, और उसमें ना फ्लैक्स सीड भी डाला। वो फ्लैक्स सीड्स डालने से ना बहुत ही टेस्ट और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। ओके जी, अब ऐसा कैसा बनाना ये सब मैं आपको बताऊंगी। आप भी बना के आपका बच्चों को दे दीजिए। ओके जी, अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। ओके जी, अभी अपन प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। देखो, थोड़ा सा लड्डू भी बनाया, थोड़ा लास्ट में, और पट्टी जैसा भी बनाया। सोप और वो जो है ना पंपकिन सीड्स, पिस्ता, मूंगफली और बादाम, ये सभी एक गिलास से ना 2 गिलास वो सारे दिया था। मतलब ये ना मूंगफली और बादाम, पिस्ता, वालनट, ये सभी लेके अच्छे से मीडियम आंच से अच्छे से सेक लिया। सेक के थोड़ा सा पल्ली का वो छिलका निकाल, ज़्यादा नहीं निकाल, छिलका रहे तो भी कोई बात नहीं। अब ये ना 1 गिलास पूरा तिल्ली, सौंफ और उसमें फ्लैक्स सीड्स, वो सभी करके, ये सब सौंफ, ये सब ये अलग, ये तो मिक्सी करने का ज़रूरत नहीं है, ये अलग रख दिया। क्योंकि ये मिक्सी नहीं करने का, ये ऐसा रहेगा तो ये खाते समय अपन को दांत में तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मूंगफली को और बादाम को और पिस्ता, वालनट को है ना मोटा पीसा था मैं, ज़्यादा नहीं, ऐसा कच्चा पच्चा बोलते हैं ना, ऐसा मोटा मोटा पीस दिया। ये सभी को है ना धीमी आंच में अच्छा से सेक लीजिए। पहले पहले बादाम वालनट को, बाद में पिस्ता को, फिर बाद में पल्ली को, सभी अलग अलग सेक लीजिए। और से सौंफ और तिल्ली और फ्लैक्स सीड वो भी अलग से सेक के रखने का, रख के फिर अपन ये सब मोटा पिसा, देखो मैं कैसा पिसा मिक्सी में आपको बताऊंगी अभी। ऐसा सब दो दो मुट्ठी डालो, ज़्यादा डालेंगे तो पाउडर जैसा बनेगा। थोड़ा सा डाल के मिक्सी को थोड़ा एक बार पीछे ऐसा ऑन ऑफ ऐसा करेंगे ना, बस मोटा हो जाएगा। देखो ऐसा मोटा टुकड़ा जैसा, ज़्यादा साबुत नहीं, ऐसा करके ज़्यादा पिसा नहीं, और जैसा आधा टुकड़ा ऐसा मोटा मोटा सी पीस के सब रख दीजिए। और इसके लिए गुड़ है ना, ये पूरा 3 गिलास है ना जी, दाने पूरा वो तिल्ली और पल्ली सभी मिलके 3 गिलास है। मैं ना वो 3 गिलास से थोड़ा ऊपर है, 3.5 गिलास है, समझो 3.5 गिलास है। थोड़ा पल्ली इसमें है ना पिसा नहीं, ऐसा थोड़ा रख दिया। और बादाम तो ज़रूर पीसना पड़ेगा, क्योंकि बादाम मोटा रहता है। बादाम, वालनट और वो सब पीस लिया। ये थोड़ा पल्ली भी पीसा, थोड़ा सा आखा रख दिया। और खाने के टाइम में अपन को बहुत टेस्ट लगता है। और ये जो ये तिल्ली और ये सब है ना, बिना पीस के ऐसे ही डाल के पूरा मिला के साइड में रख दिया। रख के गुड़ लिया 3 गिलास, 3.5 गिलास था जी पूरा वो मिक्स ड्राई फ्रूट्स का। अब इसमें 3 गिलास, जिस गिलास से हमने दाने लिया उसी गिलास से 3 गिलास गुड़ लिया। थोड़ा सा पानी डाल के उसको गलाया और छान के फिर गरम किया। देखो अभी पाक नहीं आया। ऐसा पाक पकड़ने से ना, पाक है ना नीचे गिरना नहीं चाहिए। ऐसे गिर जाएगा तो अपन को सूखने में बहुत टाइम लगेगा, मगर हाथ को भी चिपकेगा। फिर डाल के फिर 2 मिनट और फिर उबालेंगे। पाक देखना कभी भी है ना, एक बार देख के एक लास्ट तक मत रखना, थोड़ा 1-2 बार बीच में देखेंगे तो अपन को मालूम पड़ता है कि कितना टाइम है अभी पाक आने के लिए। ओके जी, इसलिए मैंने बीच में एक बार देख लिया, फिर अभी 2 मिनट के बाद फिर देख रहे। देखो पाक में आपको बताऊंगी कैसा रहना चाहिए। पट्टी 5 मिनट में सूख जाता है। किसी डब्बा में भी रखेंगे ना, ऐसा खड़क खड़क अच्छा रहता है। ज़्यादा नरम नहीं रहना, नरम रहेगा तो अच्छा नहीं खाने का। देखो ऐसा
ऐसा गुड़ का छाछनी ऐसा पकड़ने से हाथ में रुकना चाहिए। ओके जी, बस अब स्टोव बंद कर रहे इस अब ये गरम, थोड़ा स्टोव गरम भी है ना, थोड़ा सा और पाक और भी बढ़ेगा, इसलिए इतना बस है। अभी अपन इसमें थोड़ा सा ये ना ये पूरा डाल के अच्छा से मिलाएंगे। और थोड़ा आपको पसंद हो तो थोड़ा वो इलायची पाउडर भी डाल लो। फटाफट मिलाना चाहिए, क्योंकि अपन ज़्यादा कड़क पाक लिया ना जल्दी सूख जाता है। इसलिए गब अच्छा से मिला के मैंने 3 प्लेटों को घी लगा के रखा है। फटाफट है ना, मैं प्लेट में डालना भी दिखाना चाहती थी, मगर ये खास से नहीं डाल सकते, ये वीडियो में ही बना रहे अकेले। देखो ऐसा डाल दिया, 3 प्लेट में डाल के जल्दी से स्पून से आप स्प्रेड कर दो, हाथ मत लगाइए, बहुत गर्म रहता है। बस ऐसा लगा के लास्ट में जो पैन में ना उसको 2-3 लड्डू बना दिया। और लड्डू बनाना तो अकेले नहीं बना सकते, क्योंकि गरम में बनाना पड़ता है ना, इसलिए मैं चक्की अच्छा लगता है जी, खाने में भी अच्छा है, जितना चाहिए तो उतना खा सकते। लड्डू बनाना हो तो थोड़ा मुश्किल काम है, गरम गरम रहता है ना, जल्दी सूख जाता है। ओके, लड्डू भी बना सकते हैं, वैसे तो बना सकती मैं ऐसे ही पट्टी लगा दिया। ठीक है जी, हमें से ज़्यादा पट्टी को पूरा पट्टी 5 मिनट का देर है, बस 5 मिनट में सूख जाता है, क्योंकि अपन पाक अच्छा कड़क लिया ना। बस अब इसको अपन को जितना बड़ा टुकड़ा चाहिए आपको, अच्छा से टुकड़ा निकाल के आप डब्बा में भर के ठंडा होने के बाद में आप ढक्कन लगा के रख दो। 1 महीने तक भी ये ख़राब नहीं होता। कितना हेल्दी वाला डिश है ना, ये एक बनाया। फिर मैंने कहा चलो एक थोड़ा सा खारा आइटम भी बनाएंगे करके, मुरमुरा आलू बोलते हैं ना, बुरगुलू से मिक्सचर बनाए, वो भी बहुत आसान है। बुरगुलू को अच्छा से छान के रख लो, मतलब अच्छा से बिन के, कोई पत्थर वत्थर नहीं। ये देखो ऐसा स्वीट अच्छा से, कितना बड़ा टुकड़ा चाहिए था आपको, पूरा थाली भी आ रहे। देखो आपका सामने मैंने दिखा रहे, कितना अच्छा है ना, बहुत अच्छा बनता है जी, बड़ा टेस्ट है। ऐसा एक आप ज़रूर मेरा बात सुन के ऐसा पूरा ड्राई फ्रूट्स, तिल्ली और सौंफ और फ्लैक्स सीड ये ज़रूर डालना, आप बहुत ही स्वाद रखता है, बहुत ही खुशबू रखता है। ये पूरा 2 किलो से भी ऊपर है, इतना अच्छा स्वीट बनाया है। देखो हमारे बच्चों के लिए बहुत पसंद आया, बच्चे बहुत पसंद से खाए। अब ये मिक्सर बना रही, बुरगुलों को साफ़ करके रख के, और ये कढ़ाई में तेल डाल के, तेल और थोड़ा सा 2 स्पून घी भी डाला, और उसमें मूंगफली, चने की दाल और थोड़ा सा राई, जीरा, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची एंड कड़ी पत्ता, ये सभी डाल, थोड़ा सा हींग भी डाला। लहसुन भी डाल सकते हैं, मैं लहसुन थोड़ा आज नहीं डाल, भूल गया। ये पोता लोग है ना, बेटा का बच्चे है ना, नहीं खाते जी ये सब कुछ। लहसुन आए तो निकालेंगे, कड़ी पत्ता निकालेंगे, अब सभी निकालते वो। ये दाने भी मुश्किल से खा रहे हैं, अभी मैं आदत डाल रही हूँ। ओके जी, इस अच्छा से ये सब दाने सीखने के बाद में तेल में अपन है ना थोड़ा सा नमक, मिर्ची, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, वो सभी डाल के, फिर ये बुरगुलू डाल के अपन अच्छा से मिलाने का। धीमी आंच में थोड़ा 5 मिनट तक सेकेंगे ना। ये जो बुरगुलू है ना, पहले नरम रहता है, इसमें सेकने के बाद में अच्छा कुरकुरे बनते हैं। जब ये कुरकुरे जैसे बनेंगे ना बुरगुलू, जब अपन स्टोव बंद करके थोड़ी देर उसी गरम कढ़ाई में रहने देने का, बहुत अच्छा लगता है। कई लोग इसमें प्याज डालते हैं, कई लोग लहसुन डालते हैं, और उसमें थोड़ा आधा स्पून शुगर भी डालते हैं। मैं शुगर नहीं डाली, आपको चाहिए तो डाल लीजिए। ओके जी, ये अपना स्वीट एंड अपना मिक्सचर दोनों रेडी हो गया। 15 दिन तक बच्चों के लिए स्नैक्स रेडी, स्वीट एंड हॉट स्नैक्स रेडी। बस ये 1 घंटा अपन थोड़ा मेहनत करेंगे तो 15 दिन तक अच्छा से हेल्दी वाला खाना, हेल्दी डिश खा सकते हैं। ये बुरगुलू शाम का टाइम में बच्चों को दे दीजिए, आप लोग भी खाइए, बड़े लोग सास ससुर मम्मी डैडी लोग को है तो दे दीजिए, कितना हेल्दी है ना। अगर बड़े लोग को ये दाना खाने में मुश्किल है तो उसको थोड़ा पाउडर बना के डालिए। ओके जी, ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, आपका फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पार्वती से रसोई मेरा चैनल में बहुत वीडियोस है। ओके जी, सभी को नमस्कार, बाय बाय।